और दोस्तों मैं अभी जा रहा हूँ दोस्तों पानी गर्म करने के लिए। और क्योंकि मैं नहाऊंगा तो पानी गर्म करके ही नहाऊंगा, नहीं तो मैं ऐसे नहाता नहीं हूँ, क्योंकि मैं उतना रिस्क नहीं लेना चाहता। रुको जरा, सब्र करो। और दोस्तों मैंने अभी नहा लिया दोस्तों। पानी बहुत ठंडा था दोस्तों, मतलब डालते समय तो गर्म था, लेकिन डालने के बाद उस समय ठंडी लग रही थी दोस्तों, इसलिए मैंने जल्दी जल्दी नहा लिया। और दोस्तों अभी मैं जल्दी कपड़े पहन लेता हूँ दोस्तों, ठंडी के मारे में मेरी आवाज़ भी नहीं निकल रही है अच्छी तरह से।